दोस्तों, आपके फोन में आने वाला हर कॉल में एक ही रिंगटोन बार बार सुन सुन कर क्या आपके कान पक नहीं जाता? अगर जाता है तो आपके कानों की शांति के लिए मैं एक ट्रिक लेके आया हूं, जिसके सहारे आप हर कॉल में अलग अलग रिंगटोन बजा पाएंगे। मतलब हर इनकमिंग कॉल में एक अलग रिंगटोन बजेगा, रैंडमली और ऑटोमेटिकली। हाँ दोस्तों, ये किया जा सकता है। आप एक साथ मल्टीपल रिंगटोन, मतलब रिंगटोन का एक प्लेलिस्ट एक साथ सेट कर सकते हैं और हर इनकमिंग कॉल के साथ रैंडमली अलग अलग रिंगटोन बजेगा। दोस्तों, ये करने के लिए मैं आपको दो बढ़िया एंड्रॉइड ऐप्स के बारे में बताऊंगा, जिसके सहारे आप आसानी से ये कर पाएंगे। तो फिर दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं जो दो ऐप के बारे में बताने वाला हूं, उनमें से एक का नाम है रैंट्यून और दूसरे का नाम है रैंडम रिंगटोन्स। आप प्ले स्टोर में रैंडम रिंगटोन्स लिख के ही सर्च कर सकते हैं और ये दोनों ऐप ही आ जाते हैं। यहाँ पे बहुत सारे ऐप्स तो आ जाते हैं, पर दूसरा वाला रैंडम रिंगटोन्स और फिफ्थ ऐप रैंट्यून, ये दो ऐप ही बहुत अच्छा है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है और ठीक तरह से काम करता है। पर ये दो ऐप में थोड़ा सा डिफरेंस है। चलिए ओपन करके देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, पहले रैंट्यून ओपन करते हैं। अब दोस्तों, ये ऐप ओपन करने के बाद जो जो परमिशन मांगे उसे अलाउ कर दीजिए। और वो सब परमिशन में से ये परमिशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मॉडिफाई सिस्टम सेटिंग्स वाला परमिशन, इसे आपको अलाउ करना ही पड़ेगा। और ये करने से ही ये ऐप रिंगटोन्स को रैंडमली बदल पाएगा। अब चलिए बैक में। अब दोस्तों, यहां पे देखिए, कॉल्स के लिए रैंडम मल्टीपल रिंगटोन्स एक्टिवेट करने के लिए ये वाला बटन आपको एक्टिवेट करना है। और इसके बाद आपको मल्टीपल रिंगटोन्स लेकर एक प्लेलिस्ट बनाना है, जो आप यहां पे जाके बना सकते हैं। इसके बाद प्लस, इसके बाद एक प्लेलिस्ट का नाम दे दीजिए, कोई भी। मैं जस्ट न्यू दे रहा हूं, यस। उसके बाद प्लस में जाके अपना फोन स्टोरेज में से MP3 या रिंगटोन फाइल्स सिलेक्ट करके ये प्लेलिस्ट बना लीजिए। फिर से मैं जा रहा हूं। ओके, ऐसे आप जितना चाहे रिंगटोन्स या MP3 सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद बैग में जाइए। इसके बाद फिर से यहां पे जाइए और प्लेलिस्ट में जाके ये न्यू सिलेक्ट कर लीजिए। देखिए, एक्टिवेट हो गया। अब आपका जितना भी कॉल आएगा, ये प्लेलिस्ट में से आपका जो रिंगटोन्स या MP3 सिलेक्ट किया हुआ है, वो सारे रिंगटोन्स या MP3 रैंडमली बजेगा। मतलब अलग अलग कॉल्स में अलग अलग रिंगटोन्स या MP3 बजेगा। और दोस्तों, नीचे देखिए, ये SMS और अलार्म्स के लिए भी आप ये कर सकते हैं। अब दोस्तों, इसे ऑफ करके चलिए दूसरा जो ऐप उसमें चलते हैं, रैंडम रिंगटोन्स ऐप। दोस्तों, ये ऐप थोड़ा सा डिफरेंट है। इसमें आप 3 रिंगटोन्स सिलेक्ट कर सकते हैं और ये आप फोन का जो रिंगटोन्स है उनमें से ही सिलेक्ट कर सकते हैं। तो रिंगटोन्स 1, उनमें जाके एक सिलेक्ट कर लीजिए। 2, इसमें जाके एक सिलेक्ट कर लीजिए। और 3, इसमें जाके भी एक सिलेक्ट कर लीजिए। अब स्टार्ट रैंडम कीजिए। उसके बाद ये जो परमिशन एक्सेप्ट कर लीजिए। फिर से एक्चुअल ये स्टार्ट रैंडम कीजिए और देखिए रिंगटोन सेव्ड सक्सेसफुली, और यहां पे देखिए सर्विसेज रनिंग दिखा रहा है। अब मैं आपको थोड़ा डेमो दिखा देता हूं 2-3 बार कॉल करके। देखिए, नंबर 1 कॉल, रिंगटोन सुन लीजिए। अब फिर से कॉल कर रहा हूं। देखिए, दूसरा कॉल, इसमें रिंगटोन सुनिए। अब मैं फिर से तीसरी बार कर रहा हूं। देखिए दोस्तों, फिर से नया रिंगटोन। दोस्तों, आप पहले वाला ऐप मतलब रैंट्यून यूज करके बहुत सारे MP3 और रिंगटोन्स एक साथ सिलेक्ट कर सकते हैं। तो फिर दोस्तों, अभी आप ये दो ऐप इंस्टॉल कीजिए। इनमें से अपना पसंदीदा ऐप चुनिए और मल्टीपल रिंगटोन्स सेट कीजिए और अपना कानों को थोड़ा शांति दीजिए। और दोस्तों, आपकी हेल्प के लिए ये दो ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल देता हूं।
तो फिर दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल में सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो फिर दोस्तों अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टाटा, टेक केयर।